تیبیان تریشول براڈکاسٹنگ نیٹورک کی یہ شام کے پیغام ہیں آپ ہر کے خدمت میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نمسکار نمستے خود مداخ دوستو, آج کی تازہ خبر دخبلت سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے. سوموار ہے, جنوری کی 29 تاریخ. آپ کی زندگی کے لیے اگر خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں, اگر غم ہے تو یقیناً آپ لوگ کے غم میں ہم لوگ بھی شریک ہیں. اور بتائی جاتی کہ یہ خبریں نیوز لانچ میں ریڈیو سنگم وقت کے ساتھ لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں, اور آج بھی یہ بھی ہم ایک ہی دم آپ کے سامنے رکھ دیں کہ کمبیو کورس US ڈالر سیف سست ہے اور ایرو نیک فیر تک ہو چلا. تیل کا دام آج کے لیے آن لیدت ہے گوتو کے پاس سست وین دیر تک, اور ڈیزل ہے فیف نیکن تک, اور سول اور ایر بی ای کے پاس ہے آن لیدت سیس سیسن دیر تک اور ڈیزل سیس سیستین ہے. تو آج یہ معلوم ہوتا ہے کہ گوتو کے پاس ذرا سے تیل کی دام اور کم ہو گیا کیونکہ ویکینڈ میں کچھ اونچا تھا. بہرحال دوستو یہ بھی آپ کو بتائی جاتی خوشخبری ہے, اور خوشخبری ذرا پہلے میں آپ کے سامنے رکھ دیں کہ آسفال تیرنگس ورگزام ہیدن سارما کا اپخ پاک جو کام ابھی باقی رہ گیا تھا. آپ جانتے ہیں کہ گنگارام پندی ویخ وہاں جو سرف اسٹیشن ہے وہاں کونے سے, اور گنگارام پندی ویخ سے لے کر بروک کی تلک یعنی کہ پول تلک جو کام باقی رہ گیا تھا, تو چونگا لانگا آن نیمر جو ہے جو ایک کام کر رہا تھا آسفال تیرنگ ورگزام ہیدن نہ جو کر رہا تھا یعنی آسفال تیر کر رہا تھا لاریکو ویخ کا, تو وہاں جو ایک حصہ لاریکو ویخ جسے گنگارام پندی ویخ کہا جاتا ہے تو وہ حصہ بھی آسفال تیر ہو رہا ہے. اور آپ کو بتائی جاتی ہے کہ اوس ویس فربینڈنگ ہینری فرنانڈس ویخ سے لے کر مونگسوپ تلک کلو میٹر سیفن توین تک قریباً جو ہے یعنی 27 کلو میٹر کا فاصلہ جو ہے, تو یہ علاقہ وانکا سارماکا میں جو آ کر گرتا ہے, تو آنی مت چونگا لانگا کو یہ کام دیا گیا تھا یعنی کہ ایک سال کے اندر یہ کام کرنے کے لیے. ہیڈ پروجیکٹ واس انکلوسیو خرانسی اسفال فار ہارڈنگ فن فیر یار یعنی کہ 4 سال کی خرانسی اس میں دیا جاتا ایک سال کے لیے, نہ کانٹریکٹ تھا کہ ایک سال کے اندر اس کو ختم کر دینا چاہیے, اور 4 سال کی خرانسی اس میں دیا گیا ہے اور ایک حصہ جو باقی رہ گیا تھا تو وہ حصہ بھی اب ہو رہا ہے, اور مونگسوپ ونکل پندی کے پاس آ کر جو کام ختم یہ لوگ کر دیے تھے, اور سبب اس کا یہی تھا کہ سرکار ان لوگوں کو پیسہ وقت کے ساتھ نہیں بھرتا تھا, تو بھیا اگر پیسہ آپ نہیں بھریں گے تو لوگ اپنا کام بند کر دیں گے. اور کچھ دنوں تلک یہ کام آپ بھی محسوس کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں, کچھ دنوں تلک بہت دنوں تلک ایسے کہا جاتا ہے کہ بہت دنوں تلک یہ کام بند تھا, اور اس کا سبب یہی جس طرح سے میں بتایا کہ سرکار ان لوگوں کو وقت کے ساتھ پیسہ نہیں دیا, اور یہ سبب یہی ہے کہ یہ لوگ اپنا کام بند کر دیے تھے, اور اب یہ کام جو حصہ ایک چھوٹا حصہ یا ایک کم حصہ جو باقی رہ گیا تھا یہ لوگ اب یہ کام بھی کر رہے ہیں. ربین پرمیسر اینت اوکس 2013 میں جب یہ منسٹر تھا تو یہ آدمی نے یہ حکم دیا تھا دیت پروجیکٹ دت ایس ایر ہاؤنڈ 8 ملینس آف کوسٹن اینڈ استاس بخروتن کا فنانسیئر سو واردن نہ کہ استاس بخروتن سے نکال کر اس کو فنانسیئر کیا جاتا. تو دیکھو بھیا اگر نکال کر فنانسیئر کیا جاتا تو کیوں ان لوگوں کو پیسہ وقت کے ساتھ نہیں ملا. بہرحال خوشی کی بات ہے کہ اب یقیناً پیسہ مل گیا ہوگا تب یہ لوگ یہ کام کر رہے ہیں, اور جو لوگ سرمکہ میں رہتے ہیں ان لوگوں کے لیے ضرور خوشیاں ہیں, کیونکہ ایک آدمی خوش ہو کر یہ بات بھی بولا کہ می بے دین کی دت اپاسی دسی نوگو میکی مورو نہ جو وہاں پر رہتا ہے آس پاس میں, تو ان کو بھی خوشیاں ہیں کہ اپاسی میکی ایندلک. بہرحال برنس دیکھتنگ تو گرون جاری اس کے بارے میں ابھی ہم آپ کو بتائیں گے, لیکن سب سے پہلے یہ بات آپ کے سامنے رکھ دیں کہ یہ ویکینڈ میں 6 مکان جل کر راکھ ہو گیا. 6 بھیا, 1 2 3 4 نہیں 5 نہیں, 6 مکان جل کر راکھ ہو گیا ہے. اور بتائی جاتی ہے کہ برنتویر کو سنیچر 27 تاریخ کو میلڈنگ دیا گیا ہے, 3 میلڈنگ برنت وونگن نہ وونگ برندن جسے لوگ کہتے ہیں وونگ برندن, اور برنتویر فور لکھتر جو الوک کوچ یہ بات بتا رہا ہے کہ ارست میلڈنگ ان لوگوں کو قریباً یعنی کہ خبر ان کو پہلا جب ملا ہے تو قریباً 2:30 بجے شام کے وقت میں جب ملا ہے تو ایک ہی دم یہ لوگ وہاں سے نکلا ہرمان سے بیرک سرات شرف ولیر استرات میں جہاں پر 4 مکان جل کر بالکل راکھ ہو گیا ہے. یہ آنگن پر
8 मकान था और 4 में इस तरह से आगे पकड़ा कि चारों जल गया है और 4 मकान को ब्रांतुएर बचा पाया है, यानी कि पानी से बुझाते बुझाते इन लोगों को बचाते बचाते बचा पाया है। और बताई जाती है कि ब्रांतुएर के अनुफोर कोमुंदा थे फिर ओफर्स लुखनार पान सीफन फेर तक, यानी कि ब्रांतुएर की सबब से, यानी कि ब्रांतुएर जिस तरह से पानी से कोशिश किया ये आग बुझाने के लिए, और बाकी जो मकान था तो वो सबब है कि बाकी मकान जल नहीं सका। हरमन स्टेनबर्ग सराद में जो ये मकाने था तो 4 जल कर बिल्कुल राख हो गया। कोची आगे चलकर बता रहा है कि इन मकानों में डक एंड टॉयस लोजन, जिसे लोग कहते हैं जिस लोगों को ठिकाना नहीं है, रहने के ठिकाना नहीं है ना, स्वेरफर लोग कहते हैं ना, स्वेरी स्वेरफर ना, ये लोग जाकर वहाँ पर इस मकान में अपने कब्जा में ले लिया था और ये लोग उसमें रहते थे जिसमें ना पानी है ना चिराग है कुछ नहीं है, लेकिन वहीं पर रहते थे। तो अब पता नहीं है कि कैसे आग लगी है, अंदर सुख हो रहा है। फिर बताई जाती है कि दूसरा मेल्डिंग जो इन लोगों को मिला है और यह है चंद्रिका प्रसाद वैक्सवानी पॉइंट में, जो है करीबन 5:30 बजे शाम में, कि जहाँ पर इन लोगों को खबर दी गई है कि एक आदमी एक ख़ास बम लगाने की कोशिश किया और यह ख़ास बम लगाने के वक्त में इस तरह से पता नहीं कि किस तरह से आग पकड़ा, लेकिन आग पकड़ा और ये आदमी भी जल गया है और ये आदमी के साथ साथ इनका मकान जो है ये भी जल कर बिल्कुल राख हो गया है। ब्रांतुएर जब यहाँ पर आया तो सिर्फ वो जो जला हुआ मकान था वो जो अभी सुलग रहा था ना वो आग बुझा पाया है, और इसका सबब यही है कि इलेक्ट्रिसिटी दरादन जो है इलेक्ट्रिसिटी जो क्या कहते हैं इलेक्ट्रिसिटी लाइनन जो है इतना नीचे लगाई गई है कि इन लोगों को बहुत मुश्किल होता था वहाँ से गुजरने के लिए। एक मोटर गाड़ी 800 साल लोग जो हमारे देश के होते हैं ना, इस तरह से बेहुदा लोग जो होते हैं नहीं देखते कि मोटर गाड़ी कहाँ पर पार्केर करते हैं, तो इस तरह से एक मोटर गाड़ी रास्ते में पार्केर था कि ये लोग वहाँ से नहीं गुजर पाया। और ये सबब हुआ है कि ये लोग सिर्फ जब मकान बलकर राख जल कर राख हो गया है तो सिर्फ जो सुलग रहा था ना लकड़ियाँ और वगैरह तो वही ये लोग बुझा पाए हैं, और ये आदमी जो जल गया तो इनको स्पूत एजन दो हेल्प पहुँचाई गई इनके इलाज के, क्योंकि काफ़ी जल गया है। और यह ब्रंत अदरस वास ऑफर 20 मीटर आफ्तान एंड हेर मुजाम 120 मीटर आफ्तान पे, जहाँ पर लोगों को बहुत मुश्किल से ये लोग पहुँच पाए ये आग बुझाने के लिए। तो ऐसे होता है भैया, इन बातों पर गौर करना चाहिए। और आज हमारे देश के अंदर होते हैं बस्तीर्स ऑफ सेक्टर कमिसारियात होता है, इन बातों पर जिन लोगों को चाहिए निगरानी करने के लिए क्या करते हैं भैया, क्या हम बोलें, बहुत अफसोस की बात है। वोनिंग हनोफर लान फॉर रोर इन फ्लामजी, मतलब यह है कि यहाँ पर भी एक मकान जलकर बिल्कुल राख हो गया है। करीबन 11:10 बाकी था तो फिर इन लोगों को खबर मिला है हनोफर लान में एक आग लगा मकान में, जहाँ पर यह मकान भी बिल्कुल जलकर राख हो गया है। खवापंद ओवरफॉल ए रोनिंग राज रामदीन वैख, राज के मकान में संतो दौरव को खबर मिला है, और यह है इतवार की सुबह की वक्त में कि यहाँ पर डाकू लुटेरा जांगर चोर जो होता है भैया, जांगर दुलाते हैं सिर्फ लोगों को लूटने के लिए, औरों के माल हड़पने के लिए, जैसे बाप के माल समझकर घुस जाते हैं लेने के लिए ना। तो राज रामदीन वैख में ना 4 डाकू लुटेरा घुसा पिस्तौल वगैरह फिर फैस फिर वापन लेकर, और मकान को दरवाज़ा वगैरह तोड़कर ये लोग भीतर घुसे हैं, और जो लोग यहाँ पर रहते थे इन लोगों को बांधा और बांधकर पैसा जो है एरो 10,000, बाप रे बाप, हमारा बाप कभी नहीं देखा इतना पैसा, देखो भैया अब तो ये लोग ऊपर ऊपर उड़ेंगे। 10,000 एरो, एक कॉफर मैकलेरन, एक कॉफर जिसमें कपड़ा, 2 आईफोन और सैमसंग गैलेक्सी और बहुत सी सोना चांदी की गहने कीमती गहने लेकर ये भागे। 2 हाउस कटिंग ना यानी कि 2 केती उंगठियाँ ब्रश लैत वगैरह, और एक मोटर गाड़ी में, भैया देखो जैसे सेठ आते हैं, महाराज अधिराज सुबीराज बनकर ये लोग आते हैं ना, और ये आकर मोच अट्टे हुए घर में घुस जाते हैं, जो भी इनका इनको लेना है लेकर ना बस फरार हो जाते हैं मोटर गाड़ी में राजा की तरह ना। वैखरी में द औतो फंद बना दिल द, और जिसका चोरी किया भैया
तो उसका मोतरगारी भी लेकर न उसी में बैठकर राजा की तरह मोच ऐंठते हुए ये लोग गया हैं। रोफ लाखन मुतन इनका जेरन, और जो लोगों का चोरी हुआ है भैया, जिनका नुकसानी हुआ है माल के अलावा पैसा के अलावा, इन लोगों को भी ना मारा पीटा गया भैया, और अब सिपाही छानबीन कर रहा है। बस तो यही होता हमारे देश में, छान और बीन, तो छानो और बीनो भैया। रशीद दुख की बतरोकन भाई आ रहे दें, मौत और फिचर लिप आरों फ्रैक्चर ऑफ, यानी कि मौत और फिच को धक्का लगा है। और पहले तो लोग सोचते थे कि इनका रेबिस यानी कि सिपाही इन फॉर्दर करेगा, लेकिन ओपनबार मिनिस्ट्री फैसला किया कि नहीं भैया, ये आदमी कसूरवार नहीं है। अगर कसूरवार नहीं तो क्यों इनका आप रेबिस लेंगे। तो फर और जाकर तो कोई और था, और जनवरी के 21 तारीख को और ये हुआ कतरीना सोफिया इलाका सारा मकामी, ये आ रहे दिन हुआ एक मौत और फिच के साथ। मौत और बस्तीदर जो है देनाल दुखी पिकअप में ना पार्टनर परमारिवो अपना जीवन साथी के साथ पार्टनर के साथ यानी कि परमारिवो की तरफ आ रहा है, और अचानक रेक्स ऑफ ऑफीब मोमेंट श्लोक दुख की रेक्स ऑफ एन एन एरत मैथ फॉलोक आज द मोतर लिंकर अख्तर बॉट्स फॉन द पिकअप न। तो ये मौत और फिज ये अचानक जब एन रेत में घुसा तो भैया मौत और फिज जाकर इन में धक्का मारा, और दुख की हादत फिर केयर फॉन द मौत और फिज सर दुर क्रॉइस मैथ अस फॉलोक दैट द मौत और इधर क्वाम त फालन, और ये मौत और फिज में धक्का इस तरह से लगा इनका मौत गाड़ी में जाकर कि ये मौत और जो चला रहा था गिर गया। एम्बुलेंस के जरिए स्पूत ऐसन दोहल उनको पहुँचाई गई। सिपाही फोर तक पिकअप फ्रॉम द ऑटोबस ट्यूर्डर न द पुलिस नाम है फोर तक द पिकअप फ्रॉम द ऑटोबस ट्यूर्डर हंग दैट ऑन द चुक एंड बसलाख ऑन दैट फीसम नॉक नीत बेनन वास न फीसम अभी नहीं मिला था, तो इनका रेबियस लिया ले लिया था। और सिपाही सारमाका का दुखी को सनीचर को पुकार किया है छानबीन करने के लिए। इसके सिलसिले में रेबियस दुखी नित इन खफॉर्दत यानी कि इनका रेबियस नहीं ले लिया गया है। शैलेंद्र गिरजा सिंह क्या बोले हैं, बोले भैया पार्लियामेंटारियर जो है बोले रोज़ सुबह उठकर लोग बस यही विनती करते खुदा भगवान से दुआ मांगते प्रार्थना करते हैं न कि वो लोग को ये हालत ना हो कि दद लेफ्ट फार द वॉर्थ ओम खान में द दोथ फ्रॉम द सेस बेबीज ऑफ द अब्दुल नेशनल इंटेंसिव केयर, यानी कि इन बातों से लोग मजाक ना करें लेकिन इन बातों पर अच्छी तरह से गौर और फिक्र किया जाए ताकि इस तरह से और किसी के साथ ये मामलात ना हो और किसी के साथ ना हो, ताकि जब सुबह हो तो आपको वहाँ पर पहुँचना पड़ा जहाँ आपको कोई इलाज के मुमकिन नहीं, क्योंकि दवा नहीं है, अच्छी तरह से लोग काम नहीं कर सकते हैं, मौतिफात से भी नहीं अच्छी तरह से न। तो ये सबब होता है कि ये हरकतें होता रहता और लोगों को मुश्किलात होता है। ब्रांस देखते तो गुरु जारी न शनिचर को इतवार को भी लोग कोशिश किया है गुरु जारी में आग लगाने के लिए, और इसका छानबीन भी हो रहा है। तो देखो इसके सिलसिले में और कौन सी खबर मिलता है। तो जो खबरें आज के लिए अहमियत है भैया, अहमियत रखता है, अहम है, मैंने कोशिश किया है आपके सामने रखने के लिए, और आपके लिए जो अहम है तो ले लेना, जो नहीं तो भैया तो फिर वहीं पुरलबाग में आप डाल देना। आप हर एक को राज को भी हम शुक्रिया अदा करते हैं, और इंशाल्लाह ज़िंदगी बाकी रही आप इंतज़ार करेंगे तो इसी मोड़ पर हम आपसे फिर मिलेंगे। खुदा हाफिज़, नमस्कार, अस्सलामु अलैकुम, खुद हमेदा, नमस्ते।